हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपसे आप अपने एम आई एल ई डी टीवी में स्मार्ट टीवी के अंदर जो साउंड क्वालिटी है वो किस तरीके से इम्प्रूव कर सकते हो या फिर आप चेंज कर सकते हो। अगर आप जैसे मूवी देख रहे हो या फिर क्रिकेट देख रहे हो या फिर आप जैसे गेमिंग वगैरह कर रहे हो, तो आपको जो साउंड क्वालिटी है वो अगर चेंज करना है तो इस प्रोसेस को एक बार ज़रूर देखना। सबसे पहले दोस्तों आपको सेटिंग में जाना है और यहाँ पर एडिशनल सेटिंग के अंदर जाना है। इसके बाद दोस्तों आपको जाना है डिवाइस परफॉर्मेंस के अंदर और यहाँ से दोस्तों आपको जाना है साउंड का जो ऑप्शन दिख रहा है इस पर आपको क्लिक करना है। दोस्तों यहाँ पर एक आपको ऑप्शन मिलता है साउंड मोड का। तो यहाँ पर दोस्तों आपको या तो स्टैंडर्ड रखना है जो नॉर्मली आपका इस टाइम आपका होगा, या फिर आप न्यूज़ के लिए या मूवी देख रहे हो तो इस मोड को ऑन कर देना, या फिर आप जैसे गेमिंग कर रहे हो या गेम खेल रहे हो तो इस मोड को ऑन कर देना। और दोस्तों कस्टम में मैंने यहाँ पर एक ऑप्शन भी दिया है, इसमें आप अपने हिसाब से भी इसको सेटल कर सकते हो। तो इस तरीके से दोस्तों आप अपने एम आई एल ई डी एंड्रॉइड टीवी का जो साउंड सिस्टम है उसको इम्प्रूव कर सकते हो। वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। थैंक यू।